हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। गाइस, आज हम बात करने वाले हैं मानव निर्मित दुनिया के सबसे बड़े बोरहोल के बारे में, जिसका नाम है कोला सुपर डीप बोरहोल। ये एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसने वैज्ञानिकों को पृथ्वी की अंदरूनी परत के बारे में नई जानकारियां दी। इस वीडियो में हम कोला सुपर डीप बोरहोल के बारे में हर छोटी बड़ी चीज डिटेल में जानेंगे। जैसे ये प्रोजेक्ट क्यों शुरू किया गया, इसे कहाँ और कैसे बनाया गया, वैज्ञानिकों को क्या क्या नई खोजें मिली, आखिर इस प्रोजेक्ट को क्यों रोक दिया गया, इससे जुड़ी कुछ रहस्यमयी बातें। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। कोला सुपरद्वीप बोरहोल रूस सोवियत संघ में स्थित एक वैज्ञानिक ड्रिलिंग प्रोजेक्ट था, जिसका मकसद पृथ्वी के सतह के नीचे जितना संभव हो उतना ही गहराई तक जाना था। कोला सुपरडीप रूस, इसकी टोटल गहराई 12,262 मीटर, लगभग 12.2 किलोमीटर है। शुरुआत हुई थी 24 मई 1970 को और इसकी समाप्ति 1992 में इसकी ड्रिलिंग रुक गई। ये प्रोजेक्ट सोवियत संघ की अंतरिक्ष के दौड़ के समान पृथ्वी के अंदर की दौड़ माना जाता था। वैज्ञानिक हमेशा से पृथ्वी की अंतरिक्ष संरचनाओं को समझना चाहते थे। इसके लिए सोवियत वैज्ञानिकों ने डीप अर्थ ड्रिलिंग प्रोजेक्ट शुरू किया, जिसका मुख्य उद्देश्य था पृथ्वी की परत कोर्स मेंटल कोर का अध्ययन किया, भूगर्भीय गतिविधियों जैसे भूकंप, ज्वालामुखियों को समझना और प्राकृतिक संधान जैसे तेल, गैस और खनिज की संधान करना। अमेरिका के मोहोल प्रोजेक्ट 1960 से आगे निकलना। सोवियत संघ ने इस प्रोजेक्ट को अमेरिका से वैज्ञानिक प्रतिस्पर्धा के तौर पर भी देखा। इतनी गहराई तक ड्रिल करना इतना आसान भी नहीं था। वैज्ञानिकों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। यूरियल मिस 4E और यूरियल मिस -1500 जैसी विशेष ड्रिल मशीनों का इस्तेमाल किया गया। रोटर ड्रिल तकनीक का इस्तेमाल हुआ, जिसमें एक घूमता हुआ ड्रिल बिट्स चट्टानों को काटता था। ड्रिल पाइप का वजन इतना ज्यादा था कि ये अपने ही भार से टूटने लगते थे। 180 डिग्री सेल्सियस पर ड्रिल बिट पिघलने लगते थे। 4000 एटम वायुमंडलीय दबाव से ज्यादा दबाव ने मशीनों को नष्ट कर दिया। 7 किलोमीटर गहरे जाने के बाद वैज्ञानिकों को पानी के अणु मिले, जो पहले असंभव माना जाता था। जीवाश्म फॉसिल्स भी मिले, जो साबित करते थे कि इतनी गहराई में भी जीवन का संकेत हो सकता है। 1992 में 12,226 मीटर तक पहुंचने के बाद इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया, क्योंकि तापमान 300 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया, जिससे ड्रिलिंग असंभव हो गई और चट्टानें और ठोस नहीं बल्कि प्लास्टिक जैसी हो गई। आज ये साइट बंद पड़ी है, लेकिन इससे मिली डेटा वैज्ञानिकों के लिए आज भी उपयोगी है। इस प्रोजेक्ट को लेकर कई रहस्यमयी कहानियां प्रचलित है। कुछ लोगों ने दावा किया कि 12 किलोमीटर नीचे से कुछ रहस्यमयी चीखें सुनाई देती है, जैसे कोई नरक से आवाज आ रही हो। हालांकि वैज्ञानिकों ने इसे सिर्फ अफवाह बताया है। कुछ रिपोर्ट में बताया गया कि ड्रिलिंग के दौरान अजीबोगरीब जीवाश्म मिले, जो पहले कभी नहीं देखे गए। कुछ लोग मानते हैं कि सोवियत सरकार ने कुछ खतरनाक खोजें छुपाई, जिसके बाद प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया। हालांकि कोला सुपरद्वीप बोरहोल पूरी तरह से अपने लक्ष्य पर नहीं पहुंच पाया, लेकिन इसने कई महत्वपूर्ण खोजें की। पृथ्वी की क्रस्ट के संरचना के बारे में नए तथ्य मिले। 7 किलोमीटर नीचे पानी की उपस्थिति का पता चला। जीवाश्म और खनिजों के नए स्रोत मिले। आज भी इस प्रोजेक्ट को वैज्ञानिक इतिहास का एक नए खोज माना जाता है। क्या भविष्य में ऐसी प्रोजेक्ट फिर से शुरू हो सकती है? पृथ्वी के अंदर कोई नरक जैसी कुछ हो सकती है? आप हमें कमेंट में बताएं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी कोला सुपर डीप बोरहोल के बारे में वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को काफी पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद।